हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी का स्वागत है आप सब मेरी वीडियो में। तो गाइस, आज है हमारा 33वां दिन हमारे ब्लॉग का। तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से शेयर करें और साथ दीजिए हमारा और कमेंट में मोटिवेट करिए। मोटिवेट को तो चलते हैं और करते हैं जिम। हाँ भाई, आज से क्या आगाज़ आई और अब हमारी जिम होती है प्ले स्टार्ट। अभी मैंने बहुत सारी कर ली एक्सरसाइज। हम आज मानने वाले हैं हम चेस्ट। कम से कम हफ्ते में हम 3-4 बार चेस्ट मारते। तो भाई सीना चाहिए, सीना तगड़ा सीना तो मारते हैं अब चेस्ट। तो गाइस भाई चेस्ट मार रहे हैं आज हम। तो हमारी वो रॉड है तो पूरी हो चुकी है, अब हम आ चुके हैं डंबल पर। तो आज हालत थोड़ी बहुत ठीक है। जिसने मेरी हालत ख़राब देखी वो पिछला ब्लॉग देख ले, बहुत ही ज़्यादा हालत ख़राब हो गई थी, बेहोश होने की हालत। भाई देखो ये होती है आशिकी। ये भाई जिंदा सपाटे मार रहे हैं। आज तो कई सालों बाद मारे दिखे। यो कौन आ गया? अब गाइस लगा रहे हैं ट्राइसेप। बाइसेप की हो गई पूरी, अब आ गए हम ट्राइसेप पे। वो बाइसेप कह रहा हूँ, चेस्ट हो गया पूरा, अब आ गए हम ट्राइसेप पे। अरे हाँ यार, बटरफ्लाई लगा गया। आज मारिए चेस्ट और ट्राइसेप। तो आज नॉर्मल रहा है पूरा शरीर, लास्ट टाइम की तरफ बेहोशी नहीं चढ़ी और थकावट भी नहीं हुई है। तो बहुत बेहतरीन हमारा चैलेंज अभी चलता जाएगा। तो मिलता है अगले ब्लॉग में। तो लाइक कमेंट कर सब्सक्राइब करना बोलो। तो बाय बाय।